दोस्तों, देखिए इसमें गियर डैमेज हो गया है। डंगचंग 800 एंगल ग्राइंडर। ऐसे मशीन में ऐसे प्रॉब्लम ज़्यादा देखने को मिलते हैं। चाइनीज़ मशीन में गियर ऐसे टूट के बाहर हो गया है। कंपनी मशीन में ऐसे प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलते हैं। तो आपको ऐसे प्रॉब्लम होने पर थोड़ा गियर डैमेज हुआ है, मतलब टूट गया है, तो गियर को चेंज नहीं करना है। जब मशीन चलेगा थोड़ा सा साउंड होगा, तो ग्रीस को क्लीन करके अच्छे से ग्रीसिंग करके फिटिंग करके चलाना है, तो मशीन बड़े से चलेगा। तो हमेशा आपको लोड तुरंत नहीं देना है। कभी कभार मशीन रनिंग चल रहा है, कभी कभार हम प्रेशर से दबा देते हैं, तो ऐसे होने पर मशीन में गियर ऐसे डैमेज होता है। कंपनी मशीन में गियर ऐसे डैमेज नहीं होता है। तो कटिंग होता है, राउंड कटिंग होता है। एक गियर का टी टूट के बाहर हो जाता है, ऐसे नहीं होता है। कंपनी वाले जितने भी मशीन है, जैसे बॉस, डिवॉल्ट, मकीटा, हिटाची, कंपनी मशीन के अंदर ऐसे गियर डैमेज प्रॉब्लम मैंने नहीं देखा है। चाइनीज़ मशीन में बहुत बार मैंने देखा है गियर ऐसे टूट जाता है, एक ऐसे कटिंग हो जाती है, कभी स्लिप हो जाता है। ऐसे प्रॉब्लम ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। तो ग्रीसिंग हो गया है, मशीन को फिटिंग करके चलाएंगे, साउंड बहुत ही अच्छे देखने को मिलेंगे। तो आपको लापरवाही नहीं करना है। मशीन जब चला रहे हो, थोड़ा आपको धीरे से प्रेशर देते हुए आपको मशीन को चलाना है। कभी कभार क्या होता है, हमें ज़बरदस्ती मशीन को यूज़ करते, मतलब कभी रनिंग में चल रहा है, हम टक्कर मार के उसको प्रेशर देते हैं, तब ऐसे प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो मशीन जब भी चलाना, थोड़ा प्यार से चला लेना। मशीन बड़े से चलेगा, कुछ भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेंगे। मशीन बड़े से चल रहा है, साउंड थोड़ा सा आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं, उतना भी ज़्यादा नहीं है, बड़े से चल जाएगा। गियर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने रिपेयर कर लिया है, मशीन बड़े से चल रहा है। तो आपको ऐसे टाइप प्रॉब्लम नहीं करना है। करेंगे तो आपके साथ भी ऐसे प्रॉब्लम हो सकते हैं। मशीन को प्यार से यूज़ करना, प्यार से चलाना, लॉन्ग टाइम यूज़ कर पाओगे, बड़े से चला पाओगे। तो मेरे से जितना हो पाता है हम कोशिश करेंगे आपको अच्छे से अच्छी जानकारी शेयर करने के लिए। मैंने बहुत सारे मशीन रिपेयर किए, ऐसे प्रॉब्लम होते हैं, तो इसको कैसे ठीक करना है। बहुत ज़्यादा डैमेज होंगे तो गियर चेंज करना पड़ेगा।